ये 5 मरले का घर है, ये पार्क सिटी में 5 मरले का घर, एक कमरा, किचन, टीवी लॉन, ड्राइंग रूम, गराज, गली गराज, ये बिजली गली है। ये वो सामने वाइट घर, ये भी ये देखें, ये फॉर सेल के लिए ये वाइट वाला, ये जो सीलिंग का भी है, ये देखें सीलिंग डिजाइन है। कमरे का सीलिंग डिजाइन, वॉशरूम टाइल डिजाइन, ये ब्लैक लगा है। ये वॉशरूम है, नीचे वाले फ्लोर में एक ही वॉशरूम है, नीचे वाले फ्लोर में। ये 5 मरले का घर है पार्क सिटी लाहौर में।